आज मैं फुल डॉन मोड में गली में निकला, डॉग्स को देखा और बोला, ए बिड़ू, जंगल का बॉस कौन? मैं। फिर एक छोटू पप्पी बोलता, सॉरी भाई, तू कल लकी बचा। मैं फुल एटीट्यूड में, लकी नहीं मामू, लेजेंड, समझा? बस उधर ही कहानी ने यू टर्न मारा। घर में एंट्री हुई, रोबोट वैक्यूम 2.0 अल्ट्रा। ये तो मेरे पीछे लाइव ट्रैकिंग पे था। मैं भागा, स्लिप मारा, सोफा नीचे घुसा और लास्ट में बेड पे चढ़ के मैं बोला, पब्लिक, नेक्स्ट वीडियो में मैं उस वैक्यूम का फुल गेम ओवर करूंगा। तब तक लाइक दबा, सब्सक्राइब कर और बेल आइकन बजा, वरना वो वैक्यूम तेरे घर पे आ जाएगा।